हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटी कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज एक फिर से नया वीडियो में लेके आपके लिए आया हूँ। पीसी बिल्ड का नया वीडियो लेके आपके लिए हाजिर हूँ। तो दोस्तों आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो एक बहुत परफेक्ट बजट गेमिंग सीपीयू यहाँ पे हमने बनाया है, जो कि है AMD की तरफ से। तो दोस्तों मेरे कस्टमर हैं जो भंडारा महाराष्ट्र में रहते हैं, उन्होंने मेरे कुछ वीडियोस देखे थे और मुझसे कॉन्टैक्ट किया था कि वो भी एक बजट गेमिंग पीसी बनाना चाहते हैं। तो उन्होंने मुझसे कॉन्टैक्ट किया था और फाइनली ये वाला बिल्ड मैंने उनको करके दिया है, जो कि उन्होंने बिल्ड करवाया है गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या होगी, फीचर्स क्या होगी, कॉस्ट क्या होगी। इसके बाद में हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके हम देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है प्रोसेसर CPU। तो जो CPU हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो AMD की तरफ से आने वाला R3 3200G AMD का Ryzen 3200G हमने एक बजट गेमिंग प्रोसेसर इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों 4 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर रहता है, वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ में आता है। इसमें ग्राफिक्स की 8 कोर रहती है, तो बहुत बढ़िया शानदार ये बजट गेमिंग प्रोसेसर रहता है AMD की तरफ से। अगर आपने 20 से 25 हज़ार का कोई गेमिंग CPU बनाया है AMD का, तो आप ये वाला CPU इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाना पड़ता है, इसमें ऑलरेडी इनबिल्ट ग्राफिक्स कार्ड रहता है, जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है गेमिंग में और एडिटिंग में। तो दोस्तों यहाँ पर जो CPU हमने इस्तेमाल किया उसकी कुछ 8,250 रुपये 8250 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450DS3H। ये वाला B450 चिपसेट का हमने मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है। दोस्तों यहाँ पे आप चाहें तो A320 चिपसेट का मदरबोर्ड इस्तेमाल करते हैं, वो भी बहुत शानदार रहेगा इसके लिए। लेकिन कस्टमर ने कहा था कि मैं फ्यूचर में कोई दूसरा प्रोसेसर यहाँ पे अपग्रेड करूँगा 3500 या फिर 3600, तो ये वाला मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल कर दिया है। तो दोस्तों अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। हमने इस मदरबोर्ड पर एक रिव्यू वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो दोस्तों जो बोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया इसकी कॉस्ट 7,400 रुपये 7400 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो FPG की D30 8GB की 3000 मेगाहर्ट्ज़ की ये वाली रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। दोस्तों यहाँ पे कस्टमर का ज़्यादा बजट नहीं था, तो हमने यहाँ पे 8GB रैम इस्तेमाल की है। वो फ्यूचर में 8GB और इसमें अपग्रेड कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो रैम हमने इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट 3750 3750 में सिंगल स्टिक की रैम 8GB की आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो WD की तरफ से आने वाली ग्रीन 120GB की 120GB की M2 SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों SSD लगाने से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है। जब भी आप PC बिल्ड करें तो SSD का इस्तेमाल जरूर करें, आपको काफ़ी अच्छी स्पीड इसमें मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो SSD हमने यूज़ की है उसकी कोई 2500 रुपये 2500 में SSD आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है एरोकूल की तरफ से आने वाला एक बजट गेमिंग केस यहाँ पे हमने यूज़ किया है, जो कि साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है और आगे इसमें एक स्ट्रिप रहती है जो कि RGB रहती है। इसमें एक स्विच रहता है, उससे आप इसके RGB मोड को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो कैबिनेट हमने इस्तेमाल किया उसकी कुछ 3000 रुपये 3000 में कैबिनेट आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है पावर सप्लाई SMP। तो जो SMP हमने यूज़ किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला 450 वाट का 450 वाट का ये वाला SMP हमने बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि बढ़िया रहेगा, सफिशिएंट रहेगा। इस तरह के बिल्ड के लिए बहुत बढ़िया रहता है, बजट बिल्ड के लिए एकदम शानदार ये रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो SMP हमने यूज़ किया इसकी कॉस्ट 2750 2750 में आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों हमने देख लिया है कि हमने कौन कौन से पार्ट्स का बिल्ड में इस्तेमाल किया, उनके टेक्निकल डिटेल्स, फीचर्स और कॉस्ट हमने देख ली है। तो आइए दोस्तों अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और देखते हैं कि असेंबल करने के बाद एक कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद में हम इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
My dad said something to me after the divorce. He said every soldier has two families, those you raise and those you raise hell with. I've spent 8 days here. 8 days commanding a squad I wasn't ready to lead. 8 days watching my men, my family, be killed. 8 days wishing it would stop. Baker! You okay, Baker? He's fine! Get him away! Coming! Shit! Fuck 6, can you hear me? Can you fucking hear me? Fuck 6 to the spot 3! Answer me, damn it! Sarge, I can't hear anyone! We need armor now! Hello? Hello? Shit! Anyone there? I need armor support now! I mean right now! No one breaks through! Come on! So keep your eyes on fire! Keep firing! Come on, man. Don't die! Hang in there! Goddamn armor! He's gonna die! He needs help! We're all gonna die! Turn on that fucking radio! Ah! Damn it! Fucking crowd bastards! Oh shit! They got tanks! We gotta get the hell out of here! We're not falling back! Get down! This is gonna be bad! You want me? Fucking take me! Take me! Baker! I never asked to be squad leader, but I had no choice. Now I've got 13 soldiers under my command. 13 men depending on me to make the right decisions and not get them killed. 13 families relying on me to bring their husbands and sons home. 13. 13 is not a lucky number. Stand up! Hook up! Check your equipment! Remember, this squad sticks together! Once you hit the ground, find Baker! Sound off! 14 okay! 13 okay! 12 okay! Korean! Let's get the hell out of here! We gotta jump, son! We wait for the green light! We wait any longer, there won't be a fucking green light! Baker! Stand in the door! I never asked to be squad leader.
तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया है, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया। असेंबल करने के बाद बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है। हमने इसमें जो बजट गेमिंग केस इस्तेमाल किया है वो बहुत शानदार है। इसमें एक RGB स्टिक है जिसमें कई सारे मोड रहते हैं, आप स्विच के थ्रू इसके RGB मोड को चेंज कर सकते हैं, तो बहुत बढ़िया लुक दे रहा है। वही अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो बहुत बढ़िया परफॉर्म करेगा है गेमिंग में, रेटिंग में। हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके देख लिए, बहुत अच्छे हमें FPS मिल रहे हैं। तो दोस्तों मैंने आज कुछ अलग टाइप का गेम प्ले डाला है, मैंने खुद ही इस पर डायरेक्ट गेम प्ले करके लाइव आपको दिखा दिया है, क्योंकि कई महानुभाव लोग मुझसे कह रहे थे कि आप दूसरे गेम उठाते हो, दूसरे गेम कॉपी करके आप डालते हो, तो उन ढक्कनों के लिए ये वाला मेरा वीडियो समर्पित है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या है और पूरे CPU की कॉस्ट कितनी है। तो दोस्तों जो प्रोसेसर हमने लिया उसकी कॉस्ट 8,250 रुपये, 8250 में ये CPU आपको मिल जाएगा। जो मदरबोर्ड हमने लिया उसकी कॉस्ट 7,400 रुपये, 7,400 में बोर्ड आपको मिल जाएगा। रैम जो हमने लिया उसकी कॉस्ट 3,750 रुपये, 3,750 में रैम आपको मिल जाएगी। जो SSD हमने यूज़ की उसकी कॉस्ट 2,500 रुपये, 2,500 में आपको SSD मिल जाएगी। जो केस हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 3,000 रुपये, 3,000 में गेमिंग केस आपको मिल जाएगा। और जो SMPS हमने लिया उसकी कॉस्ट 2,750, 2,750 रुपये में ये आपको SMPS मिल जाएगा। तो पूरा CPU जो है 28,000 में 28 साल में बनके कंप्लीट हुआ, जो कि बहुत बढ़िया है इस बजट के अंदर। साथ ही हमने जो मदरबोर्ड है वो B450 वाला लगा लिया है, तो आप फ्यूचर में इसको अपग्रेड कर सकते हैं, 3500 या 3600 भी इस पर लगा पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं AMD की तरफ से, जिसके लिए आपका बजट 28,000 रुपये है, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि बहुत बढ़िया रहेगा गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। साथ ही ये फ्यूचर प्रूफ भी है, क्योंकि यहाँ पे हमने जो बोर्ड लगाया है वो B450 का लगाया है, तो आप फ्यूचर में इसमें 3500 या 3600 एक प्रोसेसर लगा लेंगे तो बहुत बढ़िया शानदार परफॉर्म कर देगा। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप पीसी परचेस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला पीसी परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते हैं, भोपाल से बाहर रहते हैं, तो हमसे कॉन्टैक्ट करके किसी भी तरह के पीसी का ऑर्डर हमें दे सकते हैं, जो कि हम आपके घर पर भेज देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में, पीसी बिल्ड के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।